आज ये लवबर्ड में नया मैं अल्बाइनो का जोड़ा लाया हूँ, अल्बाइनो रेड आई का। फिलहाल तो ये खाना खा रहा है। अभी इनका लंच टाइम हुआ तमाम परिंदों का आगे ये नया मेल है। पहले अल्बाइनो ब्लैक आई थी, फीमेल थी। अभी रेड आई का मेल लेकर आया हूँ। ये मिट्टू बार बार आ जा रहा है करीब में, क्योंकि हमारा टाइम हुआ है। वैसे ही करीब चाहता है खेलें क्या, लेकिन ये काटने लगा। और अल्बाइनो में फीमेल बैठी है मुझे ब्लैक आई थी। ये मिट्टू अपना मुँह लिया है। मेल है जो आज लेकर आया हूँ मैं अल्बाइनो का रेड आई का। आज इसका पहला दिन है और अभी 1 घंटा हुआ है। देखना ये है कि कितने दिनों में इनकी पेयरिंग होती है। जैसे इनके पेड़ लग जाएंगे तो इंशाअल्लाह फिर नया एक केक ला के बड़ा उनमें इनको पेयर बाई पेयर अलग किया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल तो ये सब पट्टे हैं, तो बड़े हो जाएं, थोड़े ब्रीडिंग के काबिल हो जाएं 1 साल के, उसके बाद इनको केक में डाला जाएगा। अभी ये तकरीबन 8 महीने के हो चुके हैं। फिलहाल तो बेचारे की बन नहीं रही, सब इसको मार रहे हैं। उम्मीद है कल तक ये सेटल होंगे। हमारी माता जो अल्बाइनो है वो भी स्प्लिटिनो है, तो उम्मीद है कि इनसे कुछ न कोई रेड आई के बच्चे निकलेंगे अगर इनकी ब्रीडिंग होती है। तो ब्लू के जोड़े हैं, ये भी दोनों स्प्लिटिनो हैं, दोनों ब्लू भी स्प्लिटिनो है। और इससे जो मैं अल्बाइनो के साथ एक ब्लू लाया था वो भी स्प्लिटिनो है। तो इसके लिए एक ब्लू स्प्लिटिनो और लाना पड़ेगा, फिर ये 3 पेयर कंप्लीट हो जाएंगे। अभी तक तो सिर्फ रोजी कोली जो है रबड़ उन्हीं ने बच्चे निकाले हैं पहली दफ़ा, पहला क्रच है उनका। लेकिन पिछली रबड़ में तो अभी तक कितने अंडे तक नहीं दिए। इनको बॉक्स ला के देने हैं, काफ़ी सारा काम है अभी जो बाकी। फिलहाल तो सेटअप स्टार्ट हुआ है और एक्सपेक्ट है इंशाअल्लाह बहुत जल्द इनके लिए अलग स्टेज आ जाएगा, उसके बाद ये सेट होंगे। तो एक कार्बन में से ग्रो करने के लिए छोड़ा गया है कि ये आराम से अपनी ग्रो करें, खाएँ पिएँ, बड़े हों, ऐश करें, ताकत में। Please subscribe channel, like video and share with your friends. अल्बाइनो ब्लैक आई के तीनों की मादा है हमारी, इससे पेयरिंग करनी है रेड आई की। मिट्टू को पसंद करने के लिए इसमें तो सारे ही रंग कर रहे हैं, मैं क्यों दिख रहा हूँ। मिट्टू चलो हटा दे, मिट्टू
चेक कर रहे हैं उसको बेचारे कुछ कौन सब कुछ सही है कि नहीं है, और जहाँ जा रहा है कुछ सब रिपोर्ट चेक कर रहे हैं, कुछ पर चेक कर रहा है, कोई टांग पकड़ चेक कर रहा है। लेकिन ये सब एक दिन की बात है, एक दिन बाद ही सेट हो जाता है, क्योंकि चेरी लवर के साथ भी यही किया था इन्होंने, पहले दिन सबके सब उनकी पिटाई कर रहे थे, लेकिन अब देख रहे हैं वो चेरी पीछे दिखते हैं दोनों काफ़ी शर्मीले बन गए हैं। बैठ के काफ़ी सुकून महसूस होता है, काफ़ी सुकून, आराम से इनको देखते रहो। दुनिया जहाँ की टेंशन से बन जाता है जाना पड़ेगा। मिट्टू क्या हुआ, क्या हुआ मिट्टू, मिट्टू बोलो, मिट्टू, मिट्टू, मिट्टू। वीडियो में उंगली काट रही है वहाँ पे, मिट्टू, मिट्टू, मिट्टू। मिट्टू को पिंजरे में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ये चाहते हैं इनको बस आज़ाद छोड़ दिया जाए फिर भाग जाए। और जब आज़ाद छोड़ा तो बदमाशी होते रहते, काटने वगैरह का रोज बच्चों को काटते रहते। ये मेरे कॉकटेल के टाइम बच्चे हैं। चलो अब देखते हैं कि चेरी और दूसरे रोडी टोरी के बच्चों का क्या हाल है, कितने बड़े हुए। 2 दिन से उनको मैं चेक नहीं किया, ऐसे ही चेक कर रही थी। बारिश के बाद पे काफ़ी हद हो गया। ये लोडी कोडी का बच्चा है, ये फिलहाल तो सब काले काले हैं, लेकिन ये ग्रीन पर निकालेंगे। कहते हैं कि येलो बजीर के बच्चों का क्या हाल है।
ये माशाल्लाह काफ़ी बड़े हो गए, इनकी ग्रोथ भी काफ़ी फास्ट है। इसने 6 बच्चे निकाले हैं सब। ये काफ़ी प्यारा जो है, बच्चों की केयर बहुत अच्छे तरीके से करती है और खिलाई पिलाई का बहुत अच्छा ध्यान रखती है। ये देखें, ये बैठे हैं दोनों नर मादा और ये इनकी नस्ल ऊपर जो बैठी हुई है। ये पूरी पिछली इनका पहला क्रच है जो सब बड़े हो चुके हैं। ये येलो, इनमें भी एक बच्चा है इनका, बाकी बीच वाला बच्चा है, बाकी दोनों माँ बाप है। फिशर की कुड़ियाँ देखने की अंडा दिया नहीं दिया अभी तक, कहते हैं इन्होंने कोई अंडा दिया है कि नहीं। ये भी खाली है। देख रहा हूँ उनको, बस प्रोटो को नहीं, अभी नहीं। दोनों छोटी आ गई हैं, सबरीना और अफरा। Please subscribe channel. Like video and share with your friends.